हेलो दोस्तों, नमस्ते प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद कर रहे हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अच्छे से होंगे। दोस्तों, आप सबके बीच मैं एक सोहर का उठान लेकर आई हूँ। अगर अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में करके बताना मेरी ये सोहर का उठान कैसा है। मुझे पीरा सताए तुम्हें नींद सताए, मुझे पीरा सताए तुम्हें नींद सताए, तुम्हें ओढ़े चादरिया सूते हो पिया, तुम्हें ओढ़े चादरिया सूते हो पिया। मैंने मम्मी बुलाया तूने झगड़ा किया, मैंने मम्मी बुलाई तूने झगड़ा किया, तूने बैरन ससुइया बुलाए पिया, तूने बैरन ससुइया बुलाए पिया। मुझे पीरा सताए तुम्हें नींद सताए, मुझे पीरा सताए तुम्हें नींद सताए, तुम्हें ओढ़े चादरिया सूते हो पिया, तुम्हें ओढ़े चादरिया सूते हो पिया। मैंने भाभी बुलाया तूने हल्ला किया, मैंने भाभी बुलाई तूने झगड़ा किया, मैंने भाभी बुलाई तूने झगड़ा किया, तूने बैरन जेठनिया बुलाए पिया, तूने बैरन जेठनिया बुलाए पिया। मुझे पीरा सताए तुम्हें नींद सताए, मुझे पीरा सताए तुम्हें नींद सताए, तुम्हें ओढ़े चादरिया सूते हो पिया, तुम्हें ओढ़े चादरिया सूते हो पिया। मैंने दीदी बुलाई तूने हल्ला किया, मैंने दीदी बुलाई तूने हल्ला किया, मैंने दीदी बुलाई तूने झगड़ा किया, तूने बैरन नदिया बुलाए पिया, तूने बैरन नदिया बुलाए पिया। मुझे पीरा सताए तुम्हें नींद सताए, मुझे पीरा सताए तुम्हें नींद सताए, तुम्हें ओढ़े चादरिया सूते हो पिया। कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों मेरा ये गीत कैसे है, कैसे लगा आप सबको। आप सभी से राम राम।